सुपर भाता, आजर में शिक्षिका को मेरा परणाम साथी कमच्छ सुप पार्टियों को मेरा नमस्कार मैं येश्पताप सिंग, आज आपके शमक्ष, हिंदी हमारी राश्ष भाशा है पर कुछ बोले जा रहा हूँ किसी भी राश्ष की पैचान उसकी भाशा और उसकी संस्कृती से होती है हर देश की अपने भाशा और अपने एक संस्कृती होती है जिसके चोंब में उस देश की लोग पले बड़े होते हैं हमें दूसरों की बाशा सीखने का मौका मिले तो यह अच्छी बात है लेकिन दूसरों की बाशा के चलते अपनी मात्र बाशा को छोड़ना पड़े तो कहीं न कहीं दिक्कत का सामना सरूर करना पड़ता है तो आज हम बात करते हैं अपनी राश्ट्र बाशा हिंदी के बारे में जो हमारी मात्र बाशा है और हमें इसे बोलने में फक्र महसूस करना चाहिए और हिंदी एक ऐसी बाशा है जो पूरे बाशा को एक तान जोड़ता है हमारे देश में कहवत कह गई है कोस कोस पर बदले पानी चार कोस पर बाने अठाथ जिस प्रकार एक कोस की दूरी पर पानी का स्वाट बदल जाता है यसे ही चार कोस की दूरी पर भाशा बदल जाती है संसार में सबसे अधिक भूली जाने वली प्रम पाज भाशाओं में हिंदी का तीसरा अस्थान है यही कारणा कि सोदन बाद के समिधार में हिंदी को 14 सितंबर उन्निस सो उचास्त को राष्ट भाशा के रूप में सुईकार क्या गया यह हमारे लिए गोरप और सम्मान की बाथ है राष्ट भाशा का अर्थ है वो भाशा जो पूरे देश में समान रूप से पड़ी लिखी संजी और दूली जानी है मुंची प्रेवचन ने ठीगे कहा है जब तस्क आपके पास अबने राष्ट भाशा नहीं आपका कोई राष्ट में मातमा गांदी रिखा है राष्ट भाशा के बना राष्ट भाशा के बना है इसलिए देश में एक ऐसी भाशा के बना शकता है जो पूरे देश को जो सके और यह शकती सिर्फ और सिर्फ हिंदी में है हिंदी भाशा एक ऐसी भाशा है जो लिखी जाती है वही बूली बिजाती है किसी भी राष्ट की भाशा में ही उस राष्ट की मूल संस्वीती विद्यमान रहती है इसलिए हमें संकर लेना चाहिए कि भूम जठे भारत की धर्दी हिंदी के जैकानों से पुजित-पुशत परिवार्दि थो बालक विजवानों से अज मैं अपनी वाड़ी को फिराम देते हुए क्याना चाहता हूं कि राष्ट भार्षा का अधिक से अधिक उप्योगी राष्ट भार्षा को उचित सम्मात दिला सकता है अपनी मातों को माता कान में शर्म नहीं होनी चाहिए इसलिए हम कर सकते हैं कि हिंदी मेरी बाशा है हिंदी मेरी यैशा है हिंदी का उठान करना यह मेरी चिक्यासा है हिंदी बस आप का नाम करेंगे हिंदी का ही नाम करेंगे हिंदी सत्वचन के देवी पत्वदाशत खंग बनेंगे जम्मान जोती जले हिंदी की यह मेरी अभिलाशा है बहुत बहुत बहुत